जय हिंद दोस्तों, बाबा ट्रेनिंग सेंटर में आपका फिर से एक बार स्वागत है। क्या आप कभी भी वॉशिंग मशीन को जनरेटर की तरह आवाज करते सुने हैं? नहीं सुने होंगे। हम भी वॉशिंग मशीन में आवाज तो सुने हैं, लेकिन जनरेटर जो चलता है अगर उस तरह से अगर आवाज करता है तो वो मतलब समझिए कि विश्वास करने लायक बात नहीं है। लेकिन एक्चुअल में वॉशिंग मशीन में जनरेटर की तरह आवाज कर रहा है और वो प्रॉब्लम है मशीन के अंदर में, और उसका सलूशन भी हुआ है। ठीक है, तो हम लोग इस वीडियो में उसी के बारे में जानेंगे कि जो आवाज है वॉशिंग मशीन में, ठीक है, वो किस चीज की आवाज है और क्यों आवाज कर रहा है, और उसको हम लोग सही भी करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो अगर इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो के लास्ट में एक लाइक जरूर करिएगा। वीडियो ज्यादा बड़ा नहीं है, वीडियो बहुत छोटा रहेगा। तो सबसे पहले आप वो साउंड सुनिए जिसके बारे में हम बात कर रहे थे। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए स्विच दे दिया गया है। अब स्टार्ट किया जा रहा है। अब सुनिए। तो आपको दोस्तों विश्वास हो गया होगा कि मशीन में भी जनरेटर की तरह आवाज कर सकता है। ठीक है, ये आपका स्पिन सेक्शन जिसमें कपड़ा सूखता है उससे आवाज आ रहा है। तो हम लोग चलिए देखते हैं आगे कि आवाज क्यों आ रहा है। ठीक है, तो क्या होगा, सबसे पहले हम लोग क्या है, इस जो टब है, ठीक है, एक टब है छोटा सा, उस टब को हम लोग निकालेंगे। जो इस कपड़ा सुखाता है उस टब को हम लोग बाहर की तरफ निकालेंगे। ठीक है, तो निकालने के लिए सबसे पहले बॉडी में जो भी स्क्रू लगे हुए हैं उसको अच्छी तरीके से हम लोग खोल लेंगे। देखिए स्क्रू खुल गया है। अब इसका क्या करेंगे, हम लोग बेल्ट जो है बेल्ट को उतार लेंगे। जो भी बेल्ट है उस बेल्ट को हम लोग उतार लेंगे। देखिए आपका स्पिन बेल्ट है, ब्रेक बेल्ट है, ब्रेक बेल्ट को हम लोग खोल लेंगे। ब्रेक बेल्ट खोलने के लिए दरवाजे को ऊपर से उठाना पड़ता है, तो ये लूज होगा। लूज होने के बाद उसे हम लोग खोल लेंगे। उसके बाद ड्रेन बेल्ट, देखिए यहाँ पे ड्रेन बेल्ट है, ड्रेन बेल्ट को भी हम लोग खोल लेंगे। और खोलने के बाद जो है टॉप कवर, ऊपर का जो कवर है, पहले ऊपर के कवर को हम लोग खोलेंगे। ठीक है, तो ऊपर के कवर को भी हम लोग खोलेंगे। जो कवर देख रहे हैं ऊपर में लगा हुआ, इस कवर को भी हम लोग खोलेंगे, टॉप कवर को। देखिए टॉप कवर हम लोग खोल लिए हैं। खोलने के बाद जो है अब देखिए इस टब को जो है हम लोग निकालेंगे। इस टब को निकालने के लिए क्या है कि ये मोटर के ऊपर में कसा हुआ रहता है, तो सबसे पहले मोटर के ऊपर से हम लोग उसको खोल लेंगे। स्क्रू के द्वारा कसा हुआ रहता है। चलिए देखते हैं कि मोटर के ऊपर में से कैसे हम लोग खोलते हैं। देखिए यहाँ एक मोटर है आपका, मोटर में दो स्क्रू रहता है। नीचे वाला स्क्रू जो है आपका मोटर का जो शाफ्ट होता है, ठीक है, मोटर का जो शाफ्ट होता है उस शाफ्ट पे लगा रहता है। और ऊपर वाला जो रहता है वो ड्रम को टाइट किए हुए रहता है। तो हम लोग क्या करेंगे, ऊपर वाले नट को खोल लेंगे। ठीक है, जितना नंबर रिंच लगता है, 10 नंबर 8 नंबर जो भी रिंच है उससे आप उसको खोल लीजिए। सबसे पहले देखिए कैसे खुलता है, उसको खोल लेना है। खोलने के बाद ही आपका ऊपर का जो टब है वो निकलेगा, जो ड्रम है वो निकलेगा आपका। ठीक है, उसको हम लोगों ने खोल लिया। अब खोलने के बाद जो है इस ड्रम को निकालेंगे। देखिए ये आपका ड्रम निकल गया है। आओ देखिए यहां पे ड्रम में क्या है। इस ड्रम में जो है कपड़ा फंसा हुआ है। कपड़ा ही जो है आवाज कर रहा था। देखिए कपड़ा का क्या हालत हो गया है, पूरा फट गया है कपड़ा। वो कपड़ा ही जो है आवाज कर रहा था, यहां पे फंसा हुआ था। ये आपका रबर है, इस रबर में ही वो घुसता है जो आप ड्रम निकाले हैं। तो क्या करना, कपड़ा को हटा के फिर से यहां पे इसको फिट कर देना है। और फिट करने के बाद जो नट खोले हैं आप, उस नट को फिर से नीचे टाइट कर देना है। सेम जैसे खोले तो उसी तरह से टाइट करना है। स्टव को लगाने से पहले आपको यहाँ पे थोड़ा सा ग्रीस लगा लेना है और यहाँ भी ग्रीस लगा लेना है थोड़ा सा,
ठीक है, ताकि जो ड्रम जो चलता है वो थोड़ा स्मूथ चले, इसीलिए हम लोग इसको ग्रीस लगाते हैं। यहाँ पे ग्रीस लगा दिए हैं। अब ड्रम को जो है उसके अंदर में जो होल है, उस होल के अंदर में अच्छे से आपको डाल देना है। थोड़ा सा मेहनत लगता है डालने के लिए, लेकिन अच्छे तरीके से उसको डालना है। रबर को बचाकर, रबर में अगर छेद हो जाएगा तो फिर आपका पानी लीकेज होने की संभावना हो जाती है। इसीलिए जो है अच्छे से इसको घुसाना है और घुसा के और डाल देना है उसमें। देखिए थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन आराम से घुस भी जाएगा। ठीक है, अब इस तरह से करके हाथ लगाना है। हाथ लगा के जो है इसके जो शाफ्ट होता है, शाफ्ट को उस रबर के होल में घुसा देना है। और घुसाने के बाद जो है देखिए घुस गया है। घुसाने के बाद जो है दबाना थोड़ा सा, मोटर के जो पुल्ली होता है, पुल्ली में जाके वो ड्रम आपका फंस जाएगा। और उसके बाद जो मोटर में पुल्ली लगा हुआ है, पुल्ली के नट को हम लोग टाइट करेंगे। एक नट खोले थे यहां से ऊपर से, देखिए इस नट को हम लोग अब टाइट करेंगे। यहाँ पे ऊपर में देखिए, यहां इसमें नट को टाइट कर देंगे। सिर्फ हमको कपड़ा निकालना था, कपड़ा निकल गया है। इस नट को हम लोग यहाँ पे टाइट करेंगे, मिला लेना है पोजीशन। देखिए यहाँ पे कटा हुआ रहता है, कट पॉइंट जो रहता है, उस कट पॉइंट को सामने रखना है एकदम। और सामने रखने के बाद देखिए आपको बता देना कट पॉइंट के बारे में, कट पॉइंट कैसे होता है ड्रम में। देखिए ये आपका कट पॉइंट है ड्रम का, ये नट यहीं पे टाइट होता है। ठीक है, इसी यहीं पे नट आपका टाइट होगा। तो ड्रम को घुमा के उसके पोजीशन को एकदम पूरा स्क्रू के सामने करना है। ये जो होल देख रहे हैं, होल के एकदम सामने करना है पोजीशन, उसका जो कट पॉइंट है सामने करना है। तो इसके बाद स्क्रू को टाइट करना है, धीरे धीरे घुमाना है इसको, और घुमा के एकदम सामने करना है इसको। ऊपर से कोई घुमा रहा है टब को, उसके बाद नीचे घूम रहा है, अब सामने आएगा। उसके बाद यहाँ पे स्क्रू को टाइट कर देना है। अब स्क्रू को लगाना है, स्क्रू को फिर टाइट कर देना है। जो नट है उसका नट को टाइट कर देना है। देखिए नट आपका टाइट हो गया है। और अब हम लोग मशीन को चलाकर देखेंगे कि फिर से आवाज आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है, देखिए पूरा टाइट हो गया। अच्छे तरीके से घुमा के चेक भी कर लेना है, एक बार चेक कर लिए। उसके बाद अब हम लोग चलाकर देखेंगे। बेल्ट भी टाइट हो गया है, ड्रेन बेल्ट भी टाइट हो गया है, सब कुछ टाइट कर दिए हैं। अब हम लोग मशीन को स्टार्ट करेंगे, और स्टार्ट करने के बाद इसको चेक करते हैं कि फिर से आवाज है या नहीं है। देखिए मशीन को स्टार्ट कर दिए हैं। ठीक है, स्टार्ट करने के बाद देखिए मशीन में एकदम साउंड नहीं है, थोड़ा भी हल्का भी साउंड एकदम नहीं है। पूरा स्मूथली मशीन चल रहा है, कोई साउंड नहीं कर रहा है। तो आशा करते हैं दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद।